दोस्तों मालगाड़ी से औरतों को सामान चुराने का एक ऐसा वीडियो सामने आया जिससे कि इन औरतों की कलाकारी को देख आप भी हैरान रह जाएंगे। तो आइए जानते हैं यह वीडियो कहाँ की है और कैसे ये औरतें मालगाड़ी से सामान को निकाल रही हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है इस वीडियो को आप भी देख सकते हैं। जैसे ये मालगाड़ी यहाँ पर आकर रुकती है, आगे सिग्नल ना मिलने की वजह से यह मालगाड़ी यहीं रुक जाती है और उसके थोड़ी देर बाद ही यहाँ पर औरतें आती है और मालगाड़ी के डब्बे के गेट में जो थोड़ा सा गैप होता है उसमें से कुछ चीजें निकालने की कोशिश कर रही है और साथ में गेट पर लगे लॉक को भी तोड़ने की कोशिश कर रही है, जिससे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। क्या आप कभी मालगाड़ी से लोगों को सामान चुराते हुए देखा है? कमेंट में